कोणी कोण पण झोपळे झोपळे करता म्हणजे पाठी ओवर को लेके आना पड़ता है तो ऊपर गई ना क्योंकि शादियाँ टिकट में पहले चक्कर आते थोड़ा हाथ तक है वीडियो देख लिया, अब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। इस गोले को दबाओ और चैनल सब्सक्राइब कर दो। और हाँ, बाकी के वीडियोस भी जरूर देखना। बाकी तो यूट्यूब का दिया हुआ सब कुछ है, लाइक है, कमेंट है, शेयर है, कर दो सब। हाँ, माता रानी भला करेगी।